रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम साफ़ कर रहे हैं चिकन के पाए। इसको इसी तरह पहले इसके ये जहाँ से आप लेंगे चिकन शॉप से, वहाँ से ये इसके ऐसे नाखून उतरवा लें। हम दो तरह से आपको बनाने बताएंगे। चूल्हे पे पानी चढ़ा लिया है, पानी गर्म हो रहा है। अब हम इसमें ये लेग पीस शामिल कर देंगे, पाया शामिल कर देंगे। पानी उबलना शुरू हो गया था, हमने फ्लेम को स्लो कर दिया है। बस ज़्यादा देर के लिए नहीं रखेंगे, एक ज़्यादा देर के लिए रखा तो छिलका नहीं उतरेगा इसका। हम सिर्फ इसको 1 मिनट के लिए करेंगे। ये ऐसे इसका ऊपर से छिलका बहुत आसानी से उतर जाता है। सिर्फ 1 मिनट में ज़्यादा, 1 मिनट से 1 सेकंड से ज़्यादा पानी में नहीं रखना। ऐसे पानी चूल्हे पे चढ़ाई रखना है। ये देखें कैसे आसानी से ये इसके छिलके उतर जाते हैं। इतने आसानी से बिल्कुल साफ़ हो चुका है, छिलके इसके उतर चुके हैं। अब हम ऐसे हम दूसरे को इसमें शामिल कर देंगे। बस ये देखिए 1 मिनट के लिए रखेंगे, ज़्यादा नहीं। पानी नीचे फ्लेम स्लो चल रहा है। आग आप लोगों ने बंद नहीं करनी, हल्की हल्की जैसे दम वाले। ये देखिए पहले इस वाले पार्ट से आप करेंगे ना तो आसानी से उतर जाएंगे छिलके। ये देखिए कितनी आसानी से इसके छिलके उतर रहे हैं। उतार के फ्रिज में भी रख सकते हैं, जब भी टाइम मिले, जब भी पकाना हो तो फ़ौरन इसको बना भी सकते हैं। कर लिए हैं अच्छे तरीके से। ऐसे ही हम सारे साफ़ करेंगे। ये देखें बिल्कुल भी छिलका नहीं है कहीं भी। अब हम तरीका नंबर 2 बताएंगे। इसको ऐसे आग पर, दिया सलाई पर भी जला इसके ये देखें, ये देखें। अब ऐसे ये देखिए इसकी स्किन फूल गई है ना। ये बहुत ही आसान है ना। पानी वाला ज़रा थोड़ा सा मुश्किल है, ये बहुत इजी तरीके से। ये देखिए इसकी स्किन हल्के से बस ऊपर करने से फूल जाती है तो पता चल जाता है। पानी वाले में बस 1 सेकंड ही डिप करने पड़ते हैं, ज़्यादा देर के लिए नहीं। ये वाले वो पाए हैं जो हमने जला के बनाए हैं। ये वाले वो पाए हैं जो हमने पानी में डाल के डिप करके फिर बनाए थे। आप इन दोनों का फ़र्क देख सकते हैं। दोनों तरीक़ों से इजी बन जाते हैं। आप जैसे मर्ज़ी इसको बना सकते हैं। और इसकी सेंटर में आप चाहें तो ऐसे साबुत ही पका लें, वरना ऐसे कटिंग सेंटर में कर सकते हैं।